तुम्हारे जन्मदिन पे देने के लिए मेरे पास कोई कीमती तोहफा नहीं है, और ना मैं औरों की तरह ये कहने वाला हूँ कि तुम्हें मेरी उम्र लग जाए। मैं तो बस ये कहूँगा कि तुम्हारे चेहरे की हंसी कभी न जाए, क्योंकि तुम्हारी हंसी ही तुम्हारी पहचान है, और तुम्हें खुश देख कर ही मेरी जान में जान है। अगर सभी से प्यार करते हैं तो हाँ, हाँ मुझे तुमसे प्यार है। Share chat.